बारिश का अलर्ट जारी। शनिवार को बिहार के 30 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। 14 जिलों में ऑरेंज और 16 में येलो अलर्ट है, जबकि 6 जिलों में हीट वेव की चेतावनी दी गई है। इन इलाकों में 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने और आकाशीय बिजली गिरने की आशंका है। लोगों को सुरक्षित स्थानों पर रहने की सलाह दी गई है। पटना, गया, नालंदा सहित 8 जिलों में कोई अलर्ट नहीं है, जबकि भोजपुर, औरंगाबाद, बक्सर समेत 6 जिलों में लू का असर रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार 15 से 17 जून के बीच बिहार में मानसून दस्तक देगा। पूर्वी और उत्तरी बिहार में झमाझम बारिश की शुरुआत होगी, जिससे तापमान में 3 से 4 डिग्री की गिरावट आएगी। शुरुआत में अच्छी बारिश के बाद कुछ दिन रुक रुक कर वर्षा होगी। मानसून इस बार थोड़ा देर से पहुंचेगा।